राम राम दोस्तों। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक ऐसी दवा जिसका आप इस्तेमाल करके आप अपनी पुरानी से पुरानी खांसी को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। और जिन लोगों को बलगम वाली खांसी आती है उनके लिए भी एक सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद है। और हम जानेंगे इसे कैसे लेना है, किस तरह इस्तेमाल करना है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है। आइए वीडियो को आगे ले जाने से पहले आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें जिससे कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए हम बात करते हैं काफनिल सिरप किस प्रकार काम करता है। देखिए, काफनिल 3 दवाओं का मिश्रण है। पहला ब्रोमहेक्सिन, सेकंड साल्बुटामोल एंड थर्ड है ग्वाइफेंसिन जो बलगम वाली खांसी से राहत देता है। देखिए, ब्रोमहेक्सिन का क्या कार्य होता है हम आइए जान लेते हैं। ब्रोमहेक्सिन एक म्यूकोलिटिक है जो म्यूकस यानी कि बलगम को पतला और ढीला बनाता है जिससे खांसी में आराम मिलता है। और वहीं साल्बुटामोल ब्रोंकोडायलेटर होता है। यह वायु मार्गों की मांसपेशियों को आराम देता है और वायु मार्गों को विस्तारित करके काम करता है। और वहीं ग्वाइफेंसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम यानी कि कफ की चिपचिपाहट को कम करता है, उसे पतला करता है तथा श्वास नली से बाहर भी निकालने में मदद करता है। साथ में वह सांस लेना आसान कर देता है। आइए अब हम जान लेते हैं काफनिल एक्सपेक्टोरेंट का इस्तेमाल कैसे करें। देखिए, इस दवा की खुराक और मापन अपने डॉक्टर की सलाह द्वारा ही। इसका इस्तेमाल करने से पहले काफनिल को खाने के साथ या खाली पेट भी लिया जा सकता है। अगर आप इसका अच्छा फ़ायदा लेना चाहते हैं तो आप इसे खाने के बाद पिए, अपने डॉक्टर की नियमित मात्रा द्वारा ही पिए और तथा इसे आधे घंटे तक पीने के बाद आधे घंटे तक ना ही कुछ खाएं ना ही कुछ पिए। आइए हम बात कर लेते हैं काफनिल सिरप के मुख्य उपयोगों के बारे में। देखिए, ये एंटी एलर्जिक सिरप है जो आपको एलर्जिक कफ हो जाती है जैसे आपको जब खांसी आती है, साथ में गले में दर्द होना, जलन पड़ना, इस तरह की खांसी को आराम दिलाती है। साथ ही आपको ब्रोंकाइटिस होता है जैसे कि श्वास नली में सूजन, उसमें भी यह काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। सिरप का नियमित प्रयोग करते रहने से आप लंबे समय से चल रही या हो रही खांसी का तुरंत निवारण पा सकते हैं इसका नियमित प्रयोग से। अगर आपको अच्छे परिणाम चाहिए तो आप इस सिरप के पीने के साथ साथ गुनगुना पानी अवश्य पिए जिससे कि आपको खांसी में आराम मिलता है। अगर आप ठंडे पानी का सेवन कर रहे हैं तो इसे तुरंत ही अवॉइड करें। ठंडा पानी आपकी खांसी को और अधिक बढ़ाता है, साथ ही ब्रोंकाइटिस होने का भी खतरा बना रहता है। इसलिए ठंडे पानी का जितना हो सके आप अवॉइड कीजिए। आप गुनगुने पानी का ही इस्तेमाल करें। बस अब आपसे आज्ञा चाहता हूँ। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें जिससे कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप नियमित फ़ायदा प्राप्त कर सकें।